आज है हमारे 25 डेज चैलेंज का डे 10, जहां सूरत में मैं बना रहा हूँ रियल एस्टेट मार्केटिंग एजेंसी और मेरा फ्रेंड बना रहा है ट्रक एडवर्टाइजमेंट कंपनी। हम कर रहे हैं स्टार्टअप और देखते हैं कौन जीतता है। एक तरफ जहाँ निकुंज भाई की ट्रक का काम खत्म नहीं हो रहा और दूसरी तरफ मैं लगातार लोगों से मिल रहा, जहाँ मैं गया अपने फेवरेट कैफे में जिसका नाम है टी पोस्ट। दरअसल मैं मिलने गया था पीयूष भाई से, जो कि फ्रीलांसर और एडिटर है, जिन्होंने बहुत सारी एजेंसीज के साथ काम किया हुआ है। उन्होंने मुझे बताया एडिटिंग और स्क्रिप्टिंग कैसे की जाती है, शूटिंग कैसे की जाती है। उन्होंने मुझे अपने एक्सपीरियंस से बताया कि एजेंसी कैसे काम करती है, कैसे रियल एस्टेट में क्लाइंट्स ऑनबोर्ड होते हैं। बिग थैंक्स टू हिम। और साथ ही साथ बिग शाउट आउट टू स्पार्कल वेब एजेंसी फ्रॉम महाराष्ट्र, जिनके ओनर आदर्श भाई ने मुझे सब बताया कि कैसे एजेंसीज काम करती है। उन्होंने मुझे मेंटरशिप दी, उन्होंने मुझे अलग अलग तरीके की मार्केटिंग के बारे में सिखाया। मैं आदर्श भाई को पर्सनली थैंक यू कहना चाहूंगा, क्योंकि अपनी जर्नी में ऐसे लोग मिलना ब्लेसिंग्स होती है। चलो काले मड़िए।